एक किसान था, उसका बेटा और एक गाय, तीनों जैसे दोस्त थे। दिन भर खेत में मेहनत और शाम को साथ खेलते थे। उनकी एक ही सोच थी, जिंदगी आसान है जब अपने साथ हों। लेकिन एक दिन बेटा पढ़ाई के लिए शहर चला गया। तब से गाय ना खेत जाती, ना कुछ खाती। बिल्कुल चुप हो गई थी, ना दूध दिया, ना कोई आवाज। बस एक कोने में बैठी रहती, आंखों में इंतजार। पार्ट 2 अभी बाकी है। उस एक शाम को जब सूरज ढल रहा था, कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी कहानी को बदल कर रख दिया। क्या था वो पल? पार्ट 2 जरूर देखें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।